पुराना कंप्यूटर का ढांचा छोड़ के सब कुछ चेंज करना है। इसका सब पार्ट पुर्जा 5 साल पहले ही बंद हो चुका है। मस्त जोक मारा रे। पहले इसमें क्या क्या लगा है देखते हैं। G41 बोर्ड, डुअल कोर प्रोसेसर, 2 GB का 2 रैम, 128 GB का SSD और 160 GB का हार्ड ड्राइव। बोर्ड प्रोसेसर रैम का कहानी तो अब खत्म हो चुका है। SSD और हार्ड ड्राइव का यूज करके नया पीसी बिल्ड करना है, ऐसे तो नहीं होता है। जिसमें H81 बोर्ड, i3 का चौथा जनरेशन, 4 GB रैम और पुराना SSD और हार्ड ड्राइव सबको फटाफट लगाकर कैबिनेट में असेंबल कर देते हैं और विंडो भी इंस्टॉल कर देते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करके घंटा बजाते जाना। गुड बाय।